मैं घर वालों को कैसे बताऊं कि मुझसे ये ना पूछा करे कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता मैं कहाँ जा रहा हूँ। हमारी प्लानिंग ऐसे नहीं होती कि हम लोग 2-3 दिन पहले प्लान कर रहे हो कि भाई कहाँ चलना है। हम लोग प्लानिंग ऐसी होती कि भाई कहाँ पे हो, घर पे हो, ठीक है मैं नीचे आ रहा। क्या पता हम लोग अभी चाय पी रहे हो और 1 घंटे बाद हम लोग खाने में हो। और ऐसा नहीं कि हम लोग पूरे टाइम जब साथ रहे तो मस्ती कर रहे हैं, हम लोग सिर्फ एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं। कल हम लोगों का प्लान बना, हम लोग कहाँ गए, घर से 100 किलोमीटर दूर रेल की पटरी के पास। वहाँ क्या होता, कुछ नहीं होता। वहाँ एक टपरी है, वहाँ चाय पीने। हम लोगों को यही एडवेंचरस लग रहा है यार। तो फिर हम लोग वहां से वापस आ गए। ऐसा नहीं कि हम सबके पास बहुत पैसे हैं, हम लोग के ग्रुप में सिर्फ एक अमीर इंसान है, सिर्फ वही पैसे लगा रहा है।